दोस्तों आज हमने हुंडई सेंट्रो की हाइड्रोलिक पावर स्टीयरिंग खोली है। अब इसका बॉक्स दिखाते हैं। ये रहा इसका बॉक्स। काफ़ी ज़्यादा आवाज़ कर रहा था, जिसका अभी हमने काम किया है। अब इसको गाड़ी में लगा के ट्रायल करके कस्टमर को हैंडओवर दे देना है। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।